एक छोटा सा पप्पी रोज स्कूल के बाहर बैठा रहता था। जब बच्चे अपने टिफिन खोलते, वो दूर से ही देखता। कुछ बच्चे उसे पत्थर मारकर भगा देते, कुछ हंसते। पप्पी चुपचाप एक पेड़ के नीचे बैठ जाता। एक दिन तेज बारिश आ गई। सब बच्चे भाग गए, लेकिन पप्पी वहीं कांपता रहा। तभी एक छोटा बच्चा रुका। उसने अपना टिफिन पप्पी के आगे रख दिया। पप्पी की आंखों में पहली बार खुशी थी। उस दिन पप्पी समझ गया, दुनिया पूरी बुरी नहीं होती।